शंख की जो आवाज है वो आपके कानों में जादू करती है। देखना चाहोगे? वीडियो के अंत में मैं दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं कि सनातन धर्म में शंख को इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दी जाती है, शंख हम क्यों बजाते हैं, इसके पीछे का साइंस, रिलीजियस और आयुर्वेदिक रीजन आज हम जानने वाले हैं। सबसे पहले रिलीजियस रीजन की बात करूं तो ऐसा कहा जाता है शंख की जो आवाज है वो ये ब्रह्मांड की सबसे पहली आवाज है। इसलिए जब भी किसी युद्ध या पूजा पाठ की शुरुआत करी जाती है तो शंख बजाया जाता है, क्योंकि इसकी आवाज पवित्र है और ये हमारे एनवायरमेंट को प्योरीफाई करती है। साइंटिफिक रीजन की बात करूं तो शंख का जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस प्रकार होता है कि जो दूर से आवाज आ रही है उसको एम्पलीफाई किया जा सकता है। अगर आप समुद्र किनारे खड़े हो और अगर आप शंख को अपने कान के पास रखेंगे तो जो आवाज आप सुनोगे वो आपको एहसास दिलाएगी कि आप समुद्र के बीच में खड़े हैं। इसलिए पहले के समय में इस शंख को दूर की आवाज या छोटी आवाज को सुनने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। आयुर्वेदिक रीजन की बात करूं तो ऐसा कहा जाता है कि अगर आप शंख को नींबू वाले पानी में 10 से 15 बार गर्म करोगे तो ये पाउडर बन जाएगा, जिसको शंख भस्म कहा जाता है और इसका इस्तेमाल आपके पेट और डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स के लिए किया जाता है।